फ्रेंड्स चलिए बनाना शुरू करते हैं। काली मिर्च है, बड़ी इलायची है, लौंग है, शहद है, सबको मैंने बराबर मात्रा में लिया है। अभी बड़ी इलायची यहाँ पे ज़्यादा दिख रही है, इसकी छिलकी उतार लेंगे तो ये भी उतनी हो जाएगी। अब इन तीनों चीज़ों को हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो जैसे ही इनमें से अच्छी से खुशबू आने लगे ना, उतना ही हमें करना है। तो फ्लेम जो है हमारी लो टू मीडियम रहेगी और इसे हम चला के अच्छे से भून लेंगे और इसी कढ़ाई में ठंडा होने देंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा ही बस। और उसके बाद जब ये ठंडी हो जाए ना, तो इसे बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेना है। तो देखिए पाउडर बन के तैयार है। अब इसमें बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी, इतनी सी बस लेनी है और पूरा भर के हमको 1 चम्मच जो है इसमें शहद डाल देना है। तो शहद डाल देंगे और मिला लेंगे अच्छे से। अगर बहुत ज़्यादा खांसी है तो सुबह दोपहर शाम 1-1 चम्मच लीजिए, और अगर थोड़ी खांसी है तो सुबह और रात में सोने के पहले ले लीजिए। बच्चों को आधी चम्मच देना है। तो देख सकते हैं कि इतना अच्छा असरदार ये उपाय हमारा है। बिल्कुल 2 से 3 दिन के अंदर पुरानी से पुरानी खांसी छूमंतर है।